हेलो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबको मेरे वीडियो में। आज हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं, तो आप लोग के साथ सोचे कि शेयर करें। क्योंकि तो अभी गर्मी है, तो ज्यादा गर्म चीज खाना भी ज्यादा नुकसान कर रहा है, गर्मी गर्मी हो जा रहा है। तो इसलिए देखिए हम थोड़ा थोड़ा चीज से काढ़ा बना रहे हैं। देखिए काढ़ा बनाने के लिए गिलोय थोड़ा सा हम लिए हैं, अदरक लिए हैं, 8 दाना गोल मिर्च लिए हैं, 7 ठो लौंग लिए हैं, इतने दालचीनी लिए हैं और आधा चम्मच अजवाइन लिए हैं और तुलसी के पत्ता। अजवाइन को हम ऐसे डाल देंगे सीधे, लौंग को भी इसी तरह डाल देंगे और दालचीनी को भी इसी तरह से डाल देंगे। पानी देखिए हम अधिक लेंगे। हम 3 गिलास पानी लिए हैं, हमको 3 कप चाय बनाना है, काढ़ा बनाना है, तो हम 3 गिलास पानी लिए हैं। और तुलसी के पत्ता को देखिए अच्छे से धो लिए हैं, इसको भी हम इसी तरह से डाल देंगे। गोल मिर्च को और अदरक को और एक गिलोय को, इसको हम खल में डाल के छोटा सा खल में डाल के हम कूट देंगे इसको। देखिए हम इसको कूट दिए हैं थोड़ा, और फिर बिना लेट किए चलिए हम इसको पकाते हैं। गैस पर हम चढ़ा दे रहे हैं और इसको हम ढक देते हैं। अब इसको हम ढक देंगे, अच्छे से पक जाए। काढ़ा पक गया, उतना पानी डाले थे 3 गिलास। देखिए काढ़ा मेरा पक गया, देखिए 3 गिलास डाले थे पानी, अब 3 कप हो गया है। अब इसको हम बंद कर देंगे गैस को। देखिए छान ले रहे कप में। और इसमें हम शहद 1-1 चम्मच डाल देंगे। कड़वा भी नहीं लगेगा, मीठा भी लगेगा। अब मेरा काढ़ा पीने के लिए तैयार है। अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और थैंक यू।